Another important quantity in rotational motion is angular momentum. Angular momentum has the same role in rotational motion what linear momentum has in linear motion. So when a body is moving in a straight line, it has mass m, and at any point its velocity is v, then we say it has momentum, which is a vector quantity, that is multiplication of the two. This is effect of motion. So momentum is effect of motion in linear motion. So this is linear momentum. Now when a body is making a rotational motion, then here the point P, it has got mass m and it is moving with a linear velocity v. Here this is the direction tangential. Now this is making a turning motion, angular motion, and the radius of rotation is r. Now if we multiply this quantity momentum with this radius r, then it becomes moment of momentum. And you know, whenever we apply the word moment of, जब भी moment of लिखेंगे तो हमको उसका rotational effect मिल जाएगा. और इसके लिए mathematical relation क्या है, उस quantity को r से multiply करिए, that will give the turning effect. Turning effect of what? Turning effect of momentum p. तो turning effect of momentum is angular momentum, that is momentum in the angular motion simply. So moment of momentum, angular momentum. Yes. What will be its formula? Its formula will be, if this is radius r, then multiply with linear momentum p. R into p, that gives the angular momentum, and we will give it a notation L. L is equal to R into p. This is angular momentum. So if we write this p equal to m into v, then we have it R into m into v. So iska magnitude kitna ho jayega? Very simple, m v r. This is the magnitude. Okay, फिर से देखिए, this is a vector quantity given by the two vector quantity and vector product. So angular momentum is a vector quantity. इसकी डायरेक्शन, जैसे कि रोटेशनल मोशन में हर क्वांटिटी की डायरेक्शन हम किससे लेते हैं, राइट हैंड कर्व रूल से. इफ इट इज टर्निंग दिस वे, देन वी विल मेक ए टर्न लाइक दिस, एंड दिस गिव्स अस द एंगुलर मोमेंटम डायरेक्शन. इफ इट इज टर्निंग क्लॉकवाइज, देन वी विल हैव टू टर्न इट दिस वे, मेक इट क्लॉकवाइज, एंड दिस गिव्स द डायरेक्शन ऑफ एंगुलर मोमेंटम दैट विल बी इनसाइड. Okay, which is the positive direction? Answer coming out is the positive direction, this. So this is the positive turning, this is the positive direction, and by the vector rule this direction is given by, if we place r first, r then p, r then v, and we get a direction of l. So that is why we always keep r first, whether we are calculating angular momentum or we are calculating torque. In both the cases r has to be placed first, then it will give the positive effect, positive value of l, positive value of torque. Anyway, angular momentum is a vector quantity. Okay, what should be its direction? Normal to
plane of rotation. It is normal to plane of rotation given by right hand curl rule. Okay, what should be its unit? Find out the unit from here, kg. This is meter per second, this is another meter. So kg meter square per second. Kg meter square per second, that is its unit. Okay, dusre tarike bhi milenge humko unit nikalne ke, we will find that. Now, what are its dimensions? Dimensions m, l2, t minus 1. These are the dimensions. Okay. This is about the angular momentum. Ab, what is the relation of angular momentum with other quantities? Jaise, linear momentum ka force se kya relation hota hai? Dekhiye, rate of change of linear momentum is equal to force. Dono taraf r se multiply kar dijiye. So r into d by dt of p, this is equal to r into f. What is r into f? This is torque. And what is d by dt of r into p? And r cross p is what? L. So what we get is d by dt of l is equal to torque. Ye yaad kar lijiye. Rate of change of angular momentum is equal to torque. Linear mein yaad kariye, rate of change of linear momentum is equal to force. Accordingly, rate of change of angular momentum is equal to torque. So this is the relation with another quantity. Fir se, here we see that P is equal to m into v. M into v, agar is v ko hum angular velocity omega mein change kare, to v is equal to r omega. So this we can write as m r omega. Omega is what? Angular velocity, that is angle made in 1 second. Ye aapko yaad hoga. Okay, angle made in 1 second is omega, and v ka relation kya hota hai? R omega. This is equal to, yahan par humne ek r se multiply kiya aur ek r se divide kar diya. So okay, so what we get here is m r square, m r square into omega, aur is r ko idhar le aaiye, r into p. So what is r into p? This is angular momentum is equal to m r square I, this is angular velocity omega. Ye tino term rotational motion ke hain. Angular momentum is equal to moment of inertia multiplied by angular velocity. Fir se, linear momentum, linear inertia, linear velocity. Angular momentum, angular inertia, angular velocity. So angular momentum has the same role as linear momentum. So this is one relation of L with I. This is relation of L with torque. So please remember these two relations. Okay, so these are the relations with linear velocities, that is r into p, linear motion. This is angular relations, linear relation. So these are the different relations of angular momentum.
and this is the definition. What is the angular momentum? This is linear momentum multiplied by r, that is calculation. But again, what is definition? What was definition of linear momentum? Linear momentum is a quantity which is conserved through a motion. Again, angular momentum is a quantity of rotational motion which is conserved throughout the motion unless external force is applied. That is angular momentum. So, angular momentum is effect of rotational motion. Linear momentum is effect of linear motion. So, that is angular momentum. Now, how to calculate angular momentum? We will see the calculation of angular momentum. Calculation of angular momentum. Exactly like we did it for the torque. Here is a point P which is has position vector r, and here we apply, here is a mass m and which is moving in this direction with velocity v. How much is the angular momentum of this body, of this particle? So this is direction of the position vector r, this is direction of velocity. So this velocity we can divide into, we can resolve into two components. One component which is parallel to r, that we will call as parallel component, v parallel, and one is perpendicular component which is perpendicular to r, v normal. If the angle between direction of v and r is theta, ye agar theta hai, to ye jo v parallel hai, v parallel, iska magnitude kitna hoga? Ye angle theta hai, to iska magnitude v cos theta aur iska magnitude v sin theta. अब बताइए इसमें से किस मोशन के कारण r टर्न होगा, v परपेंडिकुलर और v लीनियर. अगर ये इधर जाएगा तो ये टर्निंग इफेक्ट नहीं होगा, दिस इज ए लीनियर डिस्प्लेसमेंट. और अगर ये इधर जाएगा देन इट विल मेक ए सर्कल, सर्कुलर मोशन. तो सर्कुलर मोशन किसके कारण बनता है? v नॉर्मल के कारण, v साइन थीटा के कारण. इसलिए अगर हम इसका एंगुलर मोमेंटम निकालेंगे, एंगुलर मोमेंटम, तो r के साथ किसको मल्टीप्लाई करना है? मास इनटू वेलोसिटी, विच वेलोसिटी? v विच इज नॉर्मल, और v नॉर्मल कितना है? v साइन थीटा. सो दिस इज r m v साइन थीटा. दिस, so this is angular momentum magnitude. Agar hum isko vector quantity mein likhenge, then this is vector L is equal to vector r cross vector mv. This, aur isko hum p bhi likh sakte hain. Ab iska dusra format dekhiye. This is position vector. Here is a particle mass m जो कि इस direction में move कर रहा है v, और ये है r. इसका angular momentum कितना होगा? तो हम क्या करते हैं, इस r के दो component बनाते हैं, resolve it. एक ये component velocity के normal है, so this is r normal. और ये कंपोनेंट वेलोसिटी के पैरेलल है, दिस इज आर पैरेलल. तो आर नॉर्मल प्लस आर पैरेलल इज इक्वल टू आर. तो इस आर की जगह हम ये दो आर ले सकते हैं. अब ये जो लीनियर मोमेंटम एम इंटू वी है, ये सर्कुलर इफेक्ट कब देगा?
जब ये वाली आर्म यूज़ करेगा या ये वाली करेगा. इट्स वेरी क्लियर कि जब ये आर्म यूज़ करेगा और ऐसे वेलोसिटी होगी देन देयर इज़ ए टर्निंग इफेक्ट. इसमें तो लीनियर इफेक्ट आएगा. सो फॉर टर्निंग इफेक्ट इट हैज़ टू यूज़ आर परपेंडिकुलर. सो एल हियर इज इक्वल टू एम वी मल्टीप्लाइड बाय आर नॉर्मल. एम वी आर और आर नॉर्मल अगर इन दोनों के बीच का एंगल थीटा है. किसका? आर और वी दोनों की डायरेक्शन के बीच थीटा. तो ये भी क्या है? थीटा. इफ दिस इज थीटा देन दिस लेंथ इज आर साइन थीटा. सो आर नॉर्मल का मैग्नीट्यूड कितना? आर साइन थीटा. सो व्हाट वी गेट इज एम वी आर साइन थीटा. एम वी आर साइन थीटा. सो यू गेट द सेम रिजल्ट इफ यू आर रिजॉल्विंग वी और इफ यू आर रिजॉल्विंग आर. दोनों केसेस में हमको एंगुलर मोमेंटम का रिजल्ट सेम मिलेगा. तो जब आप इसको अप्लाई करेंगे वट एवर इज कन्वीनियंट टू यू यू कैन रिजॉल्व आइदर वी और आर. बट यू हैव टू रिजॉल्व वन एंड दिस इज अवर फॉर्मूला फॉर दैट. अब अगर हमको आर और वी ये दोनों दैट इज आर एंड पी लीनियर मोमेंटम दोनों वेक्टर क्वांटिटीज में दिए हैं तो क्या होगा? देखिए आर इज गिवन टू अस एज एक्स इन आई डायरेक्शन वाई इन जे डायरेक्शन एंड जेड इन के डायरेक्शन और पी इसके भी तीन कंपोनेंट हमको दिए हैं आई जे और के की डायरेक्शन में. एंड दिस मे बी एनीथिंग लेट अस से पी एक्स पी वाई पी जेड. तो एंगुलर मोमेंटम एल कैसे निकालेंगे? दिस विल बी क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ आर एंड पी. और ये अब आपको मालूम है दिस इज ए मैट्रिक्स. दिस मैट्रिक्स इज एक्स नो आई जे के आई जे के एक्स वाई जेड पी एक्स पी वाई पी जेड सो दिस गिव्स अस द आंसर. एंड यू नो दिस आंसर. ये हम लोग पिछले लेक्चर में भी कर चुके हैं. अभी भी हम इसको कर सकते हैं. वी कैन डू इट वेरी फास्ट. और किस तरह से इसको करेंगे? वी विल राइट हियर आई इन ब्रैकेट वाई इंटू पी जेड माइनस जेड इंटू पी वाई प्लस नेक्स्ट जे ब्रैकेट के बाद और कौन आता है? आई एक्स पी एक्स. तो ये जे के बाद का ये स्क्वायर लेना है हमको. इस स्क्वायर में जे के इधर वाला स्क्वायर दिस जेड पी एक्स माइनस एक्स पी जेड प्लस के के बाद आई और जे आएंगे. आई और जे और उसके नीचे का स्क्वायर ये दैट इज दिस स्क्वायर आई और जे के नीचे का स्क्वायर. तो के साथ कौन आ जाएगा? एक्स इंटू पी वाई एक्स इंटू पी वाई माइनस वाई इंटू पी एक्स वाई इंटू पी एक्स. दिस इज आवर रिजल्ट. दिस इज व्हाट? एंगुलर मोमेंटम. तो इस तरह से हम एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेट कर सकते हैं इफ वी एम आर एंड थीटा. अगर इस फॉर्मेट में हमको गिवन क्वांटिटीज हैं तो ऐसे कैलकुलेट करना है. इफ थीटा इज नॉट गिवन व्हाट इज गिवन टू अस इज वेक्टर फॉर्म ऑफ आर एंड पी तो हमको इस तरह से कैलकुलेशन करनी. सो दिस इज ऑल अबाउट what is angular momentum that is turning effect angular motion effect of the motion only
not the force, effect of the motion. Or ye uski different quantities, relation with angular velocities, angular quantities, relation with linear, where it is, yes, this, relation with linear quantities. How to calculate it? When r is given, v is given, theta is given, and when these vector forms are given. This is about angular momentum. But the most important thing about angular momentum is its property of conservation. The angular momentum during angular motion is always conserved, like linear momentum. What does that mean? Ek system rotate kar raha hai, uska kuch angular momentum hoga, sure. I into omega is the angular momentum. Agar is system mein hum bahar se koi force nahi lagayen, aise break ya push, bahar se koi bhi angular force agar nahi lagayenge, to iska angular momentum I into omega hamesha conserve hoga. It will never change. It will keep on moving and it will always remain conserved. Agar iske tukde tukde bhi ho jayenge, har tukda rotate karega aur sabke angular momentum milakar total angular momentum ke barabar honge. Yahi cheez humne linear momentum mein bhi padhi thi. And this is a wonderful thing. Aur iske basis par hamare is nature mein bahut sari activities ho rahi hain, which we can explain with help of angular momentum conservation. So now we will see the conservation of angular momentum, different examples. See certain examples of angular momentum. One thing which we have to understand in angular momentum is that angular momentum is multiplication of two quantities. One is moment of inertia, I, and other is angular velocity, omega. Moment of inertia is given by mr square, which is a general formula, multiplied by omega, angular velocity. So this is multiplication of these three quantities. Now during rotational motion, the multiplication of all these three quantities remain constant. Jab bhi koi rotational motion ho raha hai aur bahar se hum koi force nahi lagayenge, to ek bar starting mein jo ye value ban gayi, wo value utni hi rahegi, na wo kam hogi na zyada hogi, it will remain constant. Okay, angular momentum ek vector quantity hai. Us vector quantity mein do cheeze hoti hai. One is magnitude and other is direction. तो जब किसी सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स में रोटेशन हो रहा है, तो ड्यूरिंग द रोटेशन क्या क्या नहीं चेंज होगा? मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम चेंज नहीं होगा, डायरेक्शन ऑफ एंगुलर मोमेंटम वो भी चेंज नहीं होगी, एंड दैट विल बी कंजर्व. तो ये दोनों क्वांटिटी कंजर्व होगी व्हेन there is a angular momentum, when there is a rotational motion taking place. Okay, to kya change hoga? Now what we are going to study is ki ye example humko kahan milte hain. Dusra, agar rotational motion mein radius of rotation agar hum change kar de, kaise change kar de? Ek dancer haath phailakar dance karti hai, और जैसे ही उसका रोटेशनल मोशन स्टार्ट होता है, वो अपने हाथ अंदर कर लेती है. तो जो मास डिस्ट्रीब्यूशन पहले इतने बड़े रेडियस में था, वो मास डिस्ट्रीब्यूशन छोटे रेडियस में हो गया. तो रेडियस चेंज हुआ ड्यूरिंग द मोशन. अगर रेडियस चेंज हो गया, कम हो गया, तो एंगुलर मोमेंटम कम हो जाएगा. पर ये अलाउड नहीं है. द नेचर सेज एंगुलर मोमेंटम cannot change. अगर ये change नहीं हो सकता और
आर हमने छोटा कर दिया तो ये कैसे कंजर्व होगा? आंसर, ऑटोमेटिकली ओमेगा इंक्रीज हो जाएगा. ओमेगा इज व्हाट? एंगुलर वेलोसिटी. पहले वो बॉडी ऐसे घूम रही थी, जैसे ही हम आर्म छोटा करेंगे हमारी बॉडी ऐसे घूमने लगेगी फास्ट. सो दैट मल्टीप्लीकेशन ऑफ आर स्क्वायर इनटू ओमेगा विल रिमेन सेम. ये है मैग्नीट्यूड कंजर्वेशन. तो एक एग्जांपल जो अभी हमने स्टडी किया, दैट इज एग्जांपल ऑफ बैले डांसर. ओके, आर्म इज स्ट्रेच्ड, ओमेगा स्लो, आर्म क्लोज्ड, ओमेगा इंक्रीज. दिस एक कंडीशन इसमें क्या है? देयर शुड बी नो एक्सटर्नल टॉर्क एक्टिंग ऑन इट. अगर टॉर्क होगा नहीं तो उसका मोशन स्टार्ट कैसे होगा? और अगर टॉर्क होगा तो फिर वो कंजर्व क्यों होगा? थोड़ा सा इस एक्शन को समझिए. जब डांस के लिए बैले डांसर घूमना स्टार्ट करती है तो एक पैर ग्राउंड पर रखेगी, दूसरा पैर इससे थोड़ा दूर रखेगी और यहाँ से इसके नॉर्मल पुश करेगी. दिस इज क्रिएटिंग ए टॉर्क. और जैसे ही वो ऐसे टॉर्क क्रिएट करती है बॉडी टर्न होनी शुरू हो जाती है. जब बॉडी टर्न होनी शुरू होती है, जैसे ही बॉडी टर्न होती है वो इस पैर को उठा लेती है. अगर उसने इस पैर को उठा लिया तो ये फोर्स ख़त्म और ये टॉर्क ख़त्म. अगर ये टॉर्क ख़त्म हो गया, नाउ रोटेशन विल बी कंजर्व्ड, एंगुलर मोमेंटम विल बी कंजर्व्ड. और इसमें जब आर्म क्लोज हो गया, आर डिक्रीज हो गया तो ओमेगा इंक्रीज हो जाएगा. जैसे ही वो आर्म को ऐसा करेगी उसका एक्शन फास्ट हो जाता है. दिस इज वन इफेक्ट इन बैले डांसिंग. और देखिए, व्हेन ए डाइवर डाइव करता है, यू हैव सीन दैट स्पोर्ट्स डाइवर. यहां वाटर है एंड ही जंप्स फ्रॉम हियर. यहाँ से जो भी पर्सन जंप करेगा यहाँ आने में उसको एक फिक्स टाइम लगेगा. वी नो दिस टाइम, दिस डिपेंड्स अपॉन दिस हाइट एंड वी नो द रिलेशन एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ जी टी स्क्वेयर. सो टी इज ऑलवेज फिक्स्ड. दिस इज टू एच अपॉन जी स्क्वेयर रूट. तो जितनी हमारे डाइविंग बोर्ड की हाइट होती है अकॉर्डिंगली हमारे पास टाइम होता है यहाँ से गिरने के लिए स्विमिंग पूल में. इस टाइम के अंदर डाइवर को रोटेट होना है एंड ही हैज़ टू रोटेट लाइक दिस एंड ही हैज़ टू कवर एज मेनी रोटेशन एज पॉसिबल. डाइव्स, वन, दिस इज वन, टू, थ्री, कितने वो कर सकता है? नॉर्मली टू एंड हाफ आर डन. सो यहाँ से जब वो डाइव करेगा तो कैसे घूमेगा? ही हैज़ टू स्टार्ट ए रोटेशनल मोशन एंड टू स्टार्ट ए रोटेशनल मोशन ही हैज़ टू क्रिएट ए टॉर्क. तो वो क्या करता है? यहाँ से अपनी बॉडी को ऐसे स्ट्रेच करता है इन द शेप ऑफ ए आर्क और यहाँ से पैर से इसको पुश करेगा. तो ये जो उसने आर्क बनाया ये उसका रेडियस और यहाँ पर उसने पैर से फोर्स लगाया. दिस इज फोर्स, दिस इज रेडियस. व्हाट ही हैज क्रिएटेड? एंगुलर फोर्स, दैट इज टॉर्क. तो ये जो एंगुलर फोर्स वो क्रिएट करता है, आप पूछ रहे इसमें जोड़ी कहाँ है? देयर इज कपल ऑफ फोर्स. देयर इज कपल ऑफ फोर्स. वेयर? पैर से उसने ऊपर फोर्स लगाया, इसकी बॉडी का सेंटर ऑफ मास कहीं पर है, उस सेंटर ऑफ मास पे अर्थ नीचे फोर्स लगा रही है.
तो देखो अर्थ का फोर्स नीचे, पैर से फोर्स लगाया ऊपर. देर आर टू फोर्सेज विच आर इन अपोजिट डायरेक्शन दैट क्रिएट्स अ कपल ऑफ फोर्स. तो कपल ऑफ फोर्स तो हमेशा रहेगा, वी ओनली हैव टू सी इट. एनी वे वंस अगेन बिकॉज ऑफ दिस फोर्स इट स्टार्ट मूविंग इन रोटेशनल मोशन बिकॉज ही हैज क्रिएटेड ए रेडियस. अगर वो अपनी बॉडी को टर्न नहीं करेगा और पैर से फोर्स लगाएगा तो सीधा उछलेगा, सीधा वापस आ जाएगा. सो ही हैज क्रिएटेड ए रोटेशनल मोशन. रोटेशनल मोशन स्टार्ट, आफ्टर दैट हिज फूट इज रिमूव्ड. पैर वहां से हटा लिया तो पैर जैसे ही हटाया एक्सटर्नल टॉर्क खत्म हो गया. नाउ एंगुलर मोमेंटम विल बी कंजर्व्ड. जैसे ही ये यहां पहुंचता है ये अपनी बॉडी को और मोड़ लेता है और यहां पर जाकर इसने अपनी बॉडी को ऐसा टर्न कर लिया, दिस शेप. अगर उसने अपनी बॉडी को, पीठ को और ऐसा टर्न कर लिया तो उसका रेडियस ये इतना छोटा हो गया, दिस रेडियस. तो पहले जब स्टार्ट किया था तो उसने थोड़ा सा कर्वेचर रखा था विद ए लार्जर रेडियस. जैसे ही हवा में पहुंचता है ये अपने आप को, जो उसने ऐसे किया था वो ऐसे करता है, घुटने भी अपनी तरफ मोड़ लेता है एंड ही मेक्स ए वेरी स्मॉल कर्व. उसका रेडियस छोटा, तो जैसे ही रेडियस छोटा हो जाएगा, रेडियस छोटा हो जाएगा, व्हाट विल हैपन, ओमेगा विल इंक्रीज एंड ही स्टार्ट रोटेटिंग फास्ट. वो नीचे भी गिर रहा है, रोटेट भी हो रहा है और इतना फास्ट रोटेट होता है दैट ड्यूरिंग दिस टाइम ही कंप्लीट्स टू एंड हाफ टर्न बाय द टाइम ही इज इन द वॉटर. और अगर उसने रेडियस छोटा नहीं किया तो एक टर्न होगा नीचे गिर जाएगा, वन एंड हाफ टर्न नीचे गिर जाएगा, टाइम इज ओवर. सो दिस इज वॉट द डाइवर डू, दे टेक हेल्प ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, दे रिड्यूस देयर रेडियस एंड विद दैट दे इंक्रीज देयर एंगुलर वेलोसिटी सो दैट नंबर ऑफ डाइव्स आर मोर. ये स्पोर्ट्स में इस तरह से हम इसको यूज करते. सो दिस आर द एग्जाम्पल्स ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम्स मैग्नीट्यूड. ऐसे और भी बहुत से एग्जाम्पल हैं. अर्थ मूव्स अराउंड सन, देर इज ए कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम एंड विद दैट कंजर्वेशन देयर वॉज मेनी लॉज फॉर्म. वो हम लोग आगे जाके कैपलर्स लॉज पढ़ेंगे, उसमें फिर ये आएगा दैट व्हेन द अर्थ मूव्स अराउंड सन एंगुलर मोमेंटम इज कंजर्व्ड. ओके, नाउ देर इज ए वेरी स्ट्रेंज थिंग. कैन ए पार्टिकल मूविंग इन ए स्ट्रेट लाइन हैज एंगुलर मोमेंटम? If it has angular momentum, then is it conserved? The answer is yes. A body, a particle which is moving in a straight line, then with reference to an external point, it is having angular motion. कैसे? देखिए. Particle in straight line. ये इस तरह से ये पार्टिकल मूव कर रहा है स्ट्रेट लाइन में. अगर तो हम यहाँ पर ऑब्जर्वर हैं तो इसका मोशन ऐसे हो रहा है, दिस इज ए लीनियर मोशन. सो दिस इज लीनियर विद रेफरेंस टू ऑब्जर्वर. इन द लाइन ऑफ मोशन जो ऑब्जर्वर इसकी लाइन ऑफ मोशन में है, यहां पर यहां पर यहां पर, उसके लिए ये मोशन कैसा है? लीनियर मोशन. लेकिन जो ऑब्जर्वर यहां है इसके लिए देखिए, ये यहां से एक सेकेंड में यहां चला गया. कितना दूर? वी डिस्टेंस. तो जब वो यहां पर जाता है, पहले इसकी ये डायरेक्शन थी, अब इसकी ये डायरेक्शन है. कितना एंगल? थीटा. फिर एक सेकंड बाद एक वी और दूर चला जाता है,
अब ये एंगल इंक्रीज हो गया, एक सेकेंड बाद यहाँ चला गया, फिर ये एंगल इंक्रीज हो गया और फिर एक सेकेंड बाद यहाँ गया, फिर ये एंगल और इंक्रीज हो गया। तो ये आदमी क्या, इस पॉइंट पर ये वाली बॉडी एंगुलर मोशन कर रही है बिकॉज इट इज़ इंक्रीजिंग द एंगल। ये कौन सा मोशन है, एंगुलर मोशन कि लीनियर मोशन? तो जब हम इसके रिस्पेक्ट में देखते हैं द एंगल गोज ऑन इंक्रीजिंग, दिस इज एंगुलर मोशन। ये एंगुलर मोशन है, जबकि ये आदमी क्या बोलता है, ये आदमी क्या बोलता है कि ये लीनियर मोशन है। तो जो उसकी स्ट्रेट लाइन में प्रेजेंट है वो उसको लीनियर मोशन बोलेगा, और जो उसके बाहर प्रेजेंट है वो उसको एंगुलर मोशन बोलेगा। सो दिस इज एंगुलर मोशन फॉर दिस मैन। ओके, अब इस एंगुलर मोशन में इसका एंगुलर मोमेंटम कितना, अगर इसका मास m है तो यहाँ पर एंगुलर मोमेंटम कितना होगा इस लोकेशन में? ये वाला डिस्टेंस r है और ये वाली वेलोसिटी v है, मास m है, m इंटू वी इंटू आर इज एंगुलर मोमेंटम। अब ये यहाँ पर पार्टिकल पहुँच गया है और यहाँ से इसका डिस्टेंस r है और दोनों के बीच का एंगल, ये जो दोनों के बीच का एंगल है ये है r की डायरेक्शन, ये है वेलोसिटी की डायरेक्शन, दिस इज एंगल थीटा, दिस इज एंगल थीटा। सो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर l? l इज m v r साइन थीटा। अब यहां पर देखिए, दिस r एंड दिस r दे हैव ए रिलेशन, इसके रिस्पेक्ट में ये परपेंडिकुलर है और ये हाइपोटेनियस है। सो r अपॉन r इज इक्वल टू साइन थीटा, सो r इज इक्वल टू r साइन थीटा, सो r साइन थीटा इज इक्वल टू r, सो दिस इज एम वी आर सेम। अब ये यहां चला गया, हियर नाउ दिस इज थीटा। अब इस ट्रायंगल को लीजिए, दिस ट्रायंगल, दिस एंड दिस, दिस इज r, यहां पर पार्टिकल है, ये वाला डिस्टेंस r है, ये एंगल नाउ थीटा है, ये परपेंडिकुलर है, तो r अपॉन r इज साइन थीटा, r इज इक्वल टू r साइन थीटा, फिर से एम वी आर। सो वेदर इट इज हियर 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 एनी वेयर द एंगुलर मोमेंटम रिमेन एम वी आर, दैट इज नॉर्मल डिस्टेंस फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ मोशन मल्टीप्लाइड बाय एम इंटू वी, एंड दिस इज हैविंग द सेम वैल्यू, सो इट इज कंजर्व्ड। तो इसमें दो चीजें हमने सीखी, दो चीजें लर्न की, दैट ए बॉडी व्हेन इट इज मूविंग इन ए स्ट्रेट लाइन विद रिस्पेक्ट टू एन आउटर ओरिजिन इट इज हैविंग ए एंगुलर वेलोसिटी एंड इट इज हैविंग एंगुलर मोमेंटम एंड दैट एंगुलर मोमेंटम इज कंजर्व अनलेस एक्सटर्नल फोर्स इज अप्लाइड। एक्सटर्नल फोर्स लगाएंगे वी बदल जाएगा, एंगुलर मोमेंटम भी बदल जाएगा, बट इफ देयर इज नो एक्सटर्नल फोर्स देन दैट एंगुलर मोमेंटम इज कंजर्व। सो प्लीज रिमेंबर, इस तरह के एग्जाम्पल में एंगुलर मोमेंटम होता है और कंजर्व भी होता है, दिस इज वॉट यू हैव सीन। अगर एक बॉडी सर्कुलर मोशन कर रही है तब तो एंगुलर मोमेंटम होता ही है, दैट वी हैव सीन। सो दिस इज कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम एंड मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम। And now, very surprising thing, we will see another example, and that is conservation of direction of angular momentum. See, conservation of direction of angular momentum. You have seen a top. This is a top which keeps on rotating and this is the axis of rotation.
इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के चारों तरफ ये टॉप ऐसे घूमता है और ये खड़ा रहता है। जब तक घूमता है तब तक एक नोक पर खड़ा रहेगा, जैसे ही रुकेगा गिर जाएगा। दूसरा एग्जांपल, हम जब साइकिल चलाते हैं, जब तक साइकिल का व्हील घूमता है हम पैर ऊपर करके बैलेंस कर लेते, हमारी साइकिल गिरती नहीं है। लेकिन जैसे ही साइकिल रुकती है वो गिरने लगती है और हमको पैर से उसको रोकना पड़ता है। साइकिल कैसे बैलेंस होती है, ये कैसे बैलेंस होता है, दिस इज एग्जांपल ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम एंड स्पेशली कंजर्वेशन ऑफ डायरेक्शन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। देखिए, जब हमने इसको स्टार्ट किया उस समय इस पोजीशन में इसको रोटेशन दिया, ऐसे रोटेशन नहीं दिया, ऐसे रोटेशन दिया, और ऐसे रोटेशन देके हमने इसको फ्लोर पे गिरा दिया। ये नोक नीचे आ गई, ओके, ये नोक जब नीचे आ गई लाइक दिस, ये रोटेशन ऐसे कर रहा है तो एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन किधर है? अगर ये ऐसे रोटेशन कर रहा है तो ये डायरेक्शन है एंगुलर मोमेंटम की, ये डायरेक्शन है एंगुलर मोमेंटम की। अब हमने इसको यहाँ छोड़ा, सपोज जब हम खड़ा हुआ छोड़ते हैं तो ये गिर जाता है, अभी भी ये गिरेगा। अब अगर ये गिरना चाहता है तो, अगर ये गिरना चाहता है तो इसको ऐसे होना पड़ेगा और रोटेट कर रहा है, रोटेट कर रहा है तो एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन ये हो जाएगी। अगर इसे गिरना है तो एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन यहां से ऐसे होगी, तब ये गिरेगा। लेकिन यहां से ये होना अलाउड नहीं है, क्यों? कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, मैग्नीट्यूड भी कंजर्व होता है और डायरेक्शन भी कंजर्व होती है, दैट मीन्स डायरेक्शन नहीं बदल सकती। अब अगर इसकी डायरेक्शन नहीं बदल सकती है तो इसको तो ऐसा ही रोटेट करना पड़ेगा। अगर ये ऐसा गिरने लगे तो ये डायरेक्शन चेंज हो गई, विच इज नॉट अलाउड बाय नेचर। तो इसलिए जब तक घूमेगा इसको ऐसा ही रहना है, रहता है, दैट इज वाई इट रोटेट लाइक दैट, बिकॉज इट इज कंजर्विंग द डायरेक्शन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। इसी तरह से अगर हम साइकिल का व्हील रोटेट करते हैं, व्हील ऑफ द साइकिल, ये उसकी एक्सिस है। अब इस व्हील को अगर मैं ऐसा बनाऊंगा, ये उसकी एक्सिस है, ये ऐसा, तो मुझे ये कैसा दिखेगा? यहाँ पर ये व्हील है और ये इसकी एक्सिस है। तो अगर ये ऐसे रोटेट कर रहा है, ऐसे ऐसे रोटेट कर रहा है, तो ये डायरेक्शन किसकी है? एंगुलर मोमेंटम की, ये डायरेक्शन एंगुलर मोमेंटम की। जैसे ही हमने व्हील को चलाया ये एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन एस्टेब्लिश हो गई, हमने पैर उठा लिया। पैर उठाने के बाद अगर ये गिरना चाहता है ग्राउंड पर, अगर ये साइकिल ऐसा टेढ़ा होके गिरेगा, ये ऐसे, तो इसका एंगुलर मोमेंटम ऐसा हो जाएगा। लेकिन डायरेक्शन को चेंज करना अलाउड नहीं है, क्यों? कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, इसको ऐसा रहना ही पड़ेगा। और ये 90 डिग्री ही रहता है, ये रोटेशन के परपेंडिकुलर। इसलिए अगर इसको ऐसा रहना है तो व्हील को ऐसा ही रहना पड़ेगा। सो ड्यू टू कंजर्वेशन ऑफ डायरेक्शन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, दिस डायरेक्शन ऑफ एंगुलर मोमेंटम विल नॉट चेंज, एंड इफ दिस इज नॉट गोइंग टू चेंज देन डायरेक्शन ऑफ व्हील विल ऑल्सो नॉट चेंज। देयरफॉर व्हील रिमेन वर्टिकल टिल देयर इज एंगुलर मोमेंटम। लेकिन अगर साइकिल स्लो होके बंद हो गई तो रोटेशन खत्म हो गया। अगर रोटेशन खत्म हो गया तो ओमेगा कितना हो गया? जीरो। अगर ओमेगा जीरो हो गया तो एल की वैल्यू क्या हो गई? जीरो। दिस हैज बिकम जीरो।
अगर एंगुलर मोमेंटम ही जीरो हो गया देन देर इज नो कंजर्वेशन बिकॉज देर इज नो एंगुलर मोमेंटम, तो इसलिए कंजर्वेशन नहीं हो सकता. अब ये बड़े आराम से ऐसे गिर जाएगा. सो किसी भी घूमती हुई चीज का ऐसे खड़े होना क्या है? कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम. और इसमें बड़ी वंडरफुल चीजें होती हैं. यू कैन सी दैट अगर हम एक व्हील को ऐसे घुमा रहे हैं और ये उसका एक्सल है. इस एक्सल में हमने क्या किया, यहां पर एक रस्सी लगा दी ये और यहां से इसको लटका दिया एक तरफ, और उसके बाद हमने सब तरफ से इसकी सपोर्ट हटा दी. तब भी हम क्या देखते हैं कि ये व्हील ऐसा ही घूम रहा है. ये लटक कर ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता. नॉर्मली इस व्हील को ऐसे हो जाना चाहिए पर ऐसा नहीं गिरता, ये ऐसा ही रहता है. क्यों? क्योंकि इसको अपनी ये डायरेक्शन कंजर्व करनी. इट रिमेन लाइक दिस. दिस इज एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन. And this makes a very good show, a very good presentation. I will show you some clips from Google or YouTube and you will see the angular momentum is conserved in this. So, angular momentum magnitude is conserved. और उसमें हमने क्या देखा, जब हम r को छोटा या बड़ा करते हैं तो angular velocity change होती है. Number two, the direction of angular momentum is conserved. उसमें घूमने वाली चीज कभी भी गिरती नहीं है जब तक वो घूम रही है जिस direction में घूम रही है. और इसका हमने एक बड़ा ही अच्छा instrument बनाया है. अर्थ में, अर्थ से जब space rocket ऊपर जाते हैं तो उसमें हम एक instrument use करते हैं. वो इंस्ट्रूमेंट हमें ये बताता है कि अर्थ के रिस्पेक्ट में हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं. जब एरोप्लेन जाएगा, रॉकेट जाएगा, स्पेसशिप जाएगा तो उसकी डायरेक्शन चेंज होती है और उस समय हमको पता नहीं रहता कि वर्टिकल के रिस्पेक्ट में हम ऐसे मुड़ रहे हैं, ऐसे मुड़ रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं या ऐसे जा रहे हैं. It's very difficult because of our fast speed and we don't see anything around. तो हमें अपनी direction का पता नहीं होता. और अगर direction का पता नहीं है तो हमें यहाँ जाना है ऐसे और हमने थोड़ा सा angle change हो गया हमारा, हम ऐसे चले जाएंगे. We will never reach that planet and that star. और ये बहुत ज़रूरी है कि हमारी direction बिल्कुल designed रहे और change मत हो. How can we do that? किसी भी direction और angle के लिए हमको एक fixed angle चाहिए. ये उसके लिए हमें एक ये reference line चाहिए. जब तक ये vertical की reference line नहीं है, how can we decide whether we are going at 5 degree or whether we are going at 10 degree? तो ये direction हमारा space कहीं भी हो, spaceship जब हम ऊपर जाते हैं तो gravity खत्म हो जाती है. जब ग्रेविटी खत्म हो जाती है तो हमारा प्लेन ऐसे किसी भी पोजीशन में आ जाता है. उस समय हमको कैसा पता लगेगा कि अर्थ किधर है? अभी हमको पता है कि अर्थ हमारे पैर की तरफ है और हम ऊपर स्पेस में जाके तैरना शुरू कर दिए क्योंकि वहाँ ग्रेविटी है ही नहीं. उसमें पैर नीचे या सिर नीचे किधर हैं हमको पता नहीं लगता. हाउ विल वी नो कि वर्टिकल डायरेक्शन अर्थ की तरफ किधर है? और अनलेस वी नो दैट वी डोंट नो हम किधर जा रहे हैं जब तक हमारे पास ये वर्टिकल डायरेक्शन नहीं. दिस वॉज ए बिग प्रॉब्लम और इसको सॉल्व किया कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम से. यहां पर हमने एक इंस्ट्रूमेंट बनाया और उसमें एक व्हील को चलाया. उस व्हील को हमने बहुत फास्ट चलाया और वो वर्टिकल डायरेक्शन में अपने उसकी एक्सिस रखी लाइक दिस. और ये व्हील है, इस व्हील को हमने रोटेट करा दिया और यहां पर
हमने एक फ्रेम लगाया, ये अब ये जो फ्रेम हमने यहां पर बनाया है, अगर इसकी डायरेक्शन ऐसे या ऐसे होगी तो ये क्या ट्राई करेगा? अपनी डायरेक्शन में वापस आने की, ऐसे वापस आने की कोशिश करेगा। तो हम क्या करते हैं कि वापस आ सके घूमकर, इसलिए यहां पर एक पाइवट लगाते हैं, ये इस तरह से, और यहां एक फ्रेम और लगा देते हैं। अब देखिए ये पूरा का पूरा फ्रेम चाहे तो ऐसे घूम सकता है, ऐसे भी घूम सके, इसलिए हम यहां एक पाइवट लगा देते हैं, ये ऐसे, और यहां एक और फ्रेम, अब देखिए अगर ये ऐसा घूमना चाहता है तो इस पर घूमेगा, अगर ये ऐसा घूमना चाहता है तो इस पर घूमेगा, तो ये हमेशा क्या करता है, अपनी डायरेक्शन को मेंटेन करता है, और मेंटेन करने के लिए ये जो ऊपर की बॉडी है इसमें हमारी स्पेसशिप की बॉडी में हमने इसको फिट किया हुआ है, तो स्पेसशिप जैसा भी उल्टा पलटा करे ये अपनी इसी डायरेक्शन में रहता है, और इसके साथ ये एक इंडिकेटर लगा हुआ है, ये क्या बताता है, अर्थ इधर है, दिस इज डायरेक्शन ऑफ द अर्थ वर्टिकल, और ये क्या बताता है, स्पेसशिप, इसमें हमने एक इंडिकेटर लगा दिया स्पेसशिप के अंदर, यहां पर ऐसे वो वाला ये इंडिकेटर है, तो ये किसका है, शिप, ये किसका है, ये इसका है, ये किसकी डायरेक्शन बताता है, अर्थ की, अर्थ। नाउ सी द वंडरफुल थिंग, जब हम स्पेसशिप में जाते हैं तो ये दोनों कैसे हैं, वर्टिकल, ऐसे ऊपर जाके ग्रेविटी खत्म हो गई और हमारा स्पेसशिप रोल करता है किसी भी डायरेक्शन में, पर ये रोल नहीं करता, क्यों, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, अर्थ में हमने जिस डायरेक्शन पे इसको किया ये उसी डायरेक्शन में रहता है, और ऊपर जाकर जब हमारा शिप मूव करेगा तो ये कभी ऐसा हो जाता है, कभी ऐसा हो जाता है, कभी ऐसा हो जाता है, उससे हमको क्या पता लगता है कि हम अर्थ की वर्टिकल डायरेक्शन से इतना टर्न कर चुके, इतना टर्न कर चुके हैं, हमारा एरोप्लेन जो ऐसे जा रहा था अभी ऐसा हो गया, थोड़ा सा अगर वो ऐसा होता है ये, तो इसका इंडिकेटर ऐसा हो जाएगा और इसके रिस्पेक्ट में हमको पता लग जाएगा। सो दिस इज ए वंडरफुल इंस्ट्रूमेंट, आई विल टेल यू इट्स नेम, आई एम जस्ट मिसिंग इट आउट, तो ये हमको हर जगह वर्टिकल की डायरेक्शन बताता है। सो दिस वी आर यूजिंग एंड द फिनोमिना इज कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम्स डायरेक्शन। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। थैंक यू।